ये क्या खा रही हो, क्या है? तो बोलते हैं छौके हुए चावल। छौंके हुए चावल? तो अच्छा ये बोल रही थी आप, कैसे बनाया है? बताओ बताओ बताओ। ये सिंपल चावल होते हैं, इसमें सिर्फ तेल डालना होता है, थोड़ा सा उसमें जीरा डालना होता है, लंबे लंबे प्याज काट के डालने होते हैं, हरी मिर्च, नमक, हल्दी और लाल मिर्च। वो सब पक जाएगा, फिर उसमें चावल डाल दो बस, और ये सिंपल से राइस बन जाते हैं। पर ये मेरे घर का कंफर्ट फूड है, तो मुझे बहुत मन कर रहा था ये खाने का। हमारे उनका छमकुड़ा चावल बना दे, छमकुड़ा चावल। So cute. Glad you're enjoying.